चुकोन चुक लेडीज एंड जेंटलमैन एक गाड़ी है होंडा सिटी चंडीगढ़ नंबर 0701 जिस किसी भी प्लीज साइड कर लीजिए डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही है चंडीगढ़ नंबर होंडा सिटी थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन एक गाड़ी है चंडीगढ़ नंबर 0701 चंडीगढ़ नंबर होंडा सिटी गाड़ी 0701 जिस किसी भी प्लीज साइड कर लीजिए थैंक यू
May I request all of you to, if you have colleagues standing outside the auditorium or your acquaintances, please request them to come inside now. It's time that we would like to begin, so we should have a little better occupancy of the auditorium. Please help out by calling your friends and colleagues, acquaintances, to come inside and sit in the auditorium.
Please may I request the faculty members who are sitting inside, we request you to kindly proceed outside for the, and join the academic procession. Please, please may we request all the faculty members of PGIMS who are sitting inside, please proceed outside and be part of the academic procession, which would look more graceful. सुनीता कुमारी है, है ना, इसमें सर हैं, ये रहे, ठीक है, इसमें संजय तिवारी हैं, इसमें डॉक्टर कुलदीप सिंह लालड़ हैं, उनका है ही नहीं, मैं बता रही हूँ। वहाँ पे देखती हूँ, मैं वही तो कह रही हूँ ना, नहीं है, यहाँ पे गजेंद्र सिंह है ही नहीं वो, मैं बता रही हूँ, कल मैम ने बोला है, मैं उनको रिक्वेस्ट कर दूंगी कि वो ना आए, उनको शायद पता नहीं है, तो प्लीज़ आप मुझे टाइमली बता दें, उस टाइम पर बुरा लगता है। ये डॉक्टर गजेंद्र सिंह है, डॉक्टर संजय तिवारी है, ये एम जी वशिष्ठ है, वो मैंने कार्ड दिया है, हाँ
बोरिंग Please may I once again request our esteemed faculty members who are sitting inside the auditorium, please proceed outside and join the academic procession, which would look rather more graceful than you sitting here alone. I repeat, those faculty members who are sitting inside the auditorium, please proceed outside and join the academic procession and come inside gracefully rather than sitting already in the auditorium. Hello.
क्यों रखवा रहे हो आप? Good morning all. All the court members are requested to kindly proceed for academic procession. Check, check. Check. Thank you. Ladies and gentlemen, a warm good morning to one and all. Welcome to the second convocation of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak. I want to congratulate you all for this big day. Academic procession is going to start in a while. You are requested to maintain silence as you are already doing and stand up as soon as the academic procession enters the auditorium. Shall be very thankful to all of you. Thank you.
लेडीज एंड जेंटलमैन, द एकेडमिक प्रोसेशन विल नाउ सून एंटर द ऑडिटोरियम. When the academic procession enters, you may please stand up and remain standing till all the members of the procession have taken their seats. I request all of you to switch off your cell phones or keep it on silent mode for the duration of the convocation to avoid disturbances to the proceedings. Please. May we request you to please stand up? Kindly, all of you, please stand up. Friends, the moment we all have been waiting for has finally arrived. We have amongst us Honorable Chancellor of University and Governor of Haryana, Shri Bandaru Dattatreya Ji, Honorable Chief Minister Shri Manohar Lal Ji as the chief guest of this convocation, along with Dr. Arvind Sharma Ji, Member of Parliament, Lok Sabha, Dr. G. Anupma Ji, Additional Chief Secretary, Medical Education and Research and Health and Family Welfare, along with other all dignitaries of University Health Sciences, Rohtak. We welcome all the dignitaries. We welcome all the dignitaries on the dais. Ladies and gentlemen, a huge round of applause for all of them. चिकित्सकुल के हम प्रहरी, मानव सेवा ही परम धर्म है. आप सब से निवेदन है कि कृपया अपना स्थान ग्रहण करें. देवी और सज्जनों, आज के समारोह की शुरुआत करते हैं कुल गीत से. कुल गीत पहचान है एक संस्थान की, निशानी है उसके उत्थान की. तो आइए आप सब भी जुड़िए विश्वविद्यालय के कुल गीत से. मैं इस सभा में उपस्थित समस्त अतिथिगणों से निवेदन करता हूँ कि वे अपने स्थान पर खड़े होकर कुल गीत का सम्मान करें. सुश्रुति ऋषि के शल ज्ञान का देखो कैसा है वरदान. उस ज्ञान की हमने दीक्षा ली, जग का हुआ रोग निदान. चिकित्सकुल के हम प्रहरी, मानव सेवा ही परम धर्म है. भारत भू हो व्याधि मुक्त, रोगी की सेवा अपना कर्म है. राष्ट्र सेवा को रहे समर्पित, अपने जीवन का सार ही हो. गांव में रहे सांसों की डोरी, चिकित्सक का संस्कार ही हो. भारत को दे हम स्वस्थ नागरिक, तन मन कर चरणों में अर्पित. स्वर्ग धनवंतरी के वरद पुत्र, हम जीवन कर पूर्ण समर्पित. परंपरा और तकनीकों का समावेश हम सब में है. विश्व जानता अपना कौशल गुण विशेष हम सब में है. स्वर्गम ना पुनर्जन्म.
आप सब से निवेदन है कि आप सब अपना स्थान ग्रहण करें। देवियों और सज्जनों, सुप्रभात। हम अपने बीच उपस्थित सभी अतिथि गणों का तहे दिल से स्वागत करते हैं। आज हमारे बीच उपस्थित है श्री बंडारू दत्तात्रेय जी, माननीय राज्यपाल हरियाणा एवं कुलाधिपति पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय रोहतक। माननीय बंडारू दत्तात्रेय जी ने अपना राजनीतिक सफर संघ प्रचारक के तौर पर शुरू किया। उनके गृह क्षेत्र में उन्हें पीपल्स लीडर भी कहा जाता है। शहरी विकास मंत्री, केंद्रीय रेल राज्य मंत्री, केंद्रीय राज्य मंत्री, श्रम एवं रोजगार मंत्री जैसे अनेकों पदों की शोभा बढ़ाने के बाद वे हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल रह चुके हैं और वर्तमान में आप हरियाणा के राज्यपाल के पद पर गौरवान्वित हैं। आपके मार्गदर्शन में हरियाणा प्रदेश आज प्रगति के पथ पर है और यह हमारा सौभाग्य है कि आप आज हमारे बीच उपस्थित हैं। देवियों और सज्जनों, जोरदार तालियों से स्वागत करें हमारे माननीय राज्यपाल एवं कुलाधिपति श्री बंडारू दत्तात्रेय जी का। हमारे बीच उपस्थित मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी का हम हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कास्ट, करप्शन और क्राइम, इन तीन सी पर 8 साल से भारी मनोहर सरकार के मुख्य नेता हमारे मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी रोहतक के ही निंदाना गांव के एक साधारण किसान परिवार से हैं और उनका मुख्यमंत्री पद तक का सफर प्रेरणात्मक एवं अविस्मरणीय रहा है। अक्टूबर 2014 को इन्होंने हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। मनोहर लाल जी हरियाणा के इतिहास में पहले ऐसे नेता हैं जो पहली बार विधायक बने और मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुए। तो देवी और सज्जनों, जोरदार तालियों से स्वागत करें हमारे मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी का। हम आभारी हैं लोकसभा सांसद डॉक्टर अरविंद शर्मा जी के, जिन्होंने आज इस दीक्षांत समारोह में शामिल होकर इसकी शोभा बढ़ाई। तालियों से स्वागत कीजिए श्री अरविंद शर्मा जी का। हम हार्दिक अभिनंदन करते हैं डॉक्टर जी एन उपमा जी, अतिरिक्त मुख्य सचिव चिकित्सा शिक्षा और अनुसंधान विभाग एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण विभाग का। मैडम, ये प्रांगण आपका पुनः स्वागत करता है। तालियों के साथ स्वागत किए। हम अपने बीच उपस्थित सभी गणमान्य अतिथि गणों का जो मंच पर आसीन है एवं ऑडिटोरियम में उपस्थित है, हमारे सभी स्नातक, उनके माता पिता और सभी आमंत्रित गणों का बहुत सम्मान के साथ पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय रोहतक के द्वितीय दीक्षांत समारोह के अवसर पर स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन करते हैं। विश्वविद्यालय की ओर से हम आप सभी को बहुत बहुत बधाई और मुबारकबाद देते हैं। भारतीय परंपरा में दीप प्रज्वलन का महत्वपूर्ण स्थान है। अपनी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए मैं मुख्य अतिथि एवं मंच पर उपस्थित माननीय अतिथि गणों से निवेदन करूंगा कि दीप को प्रज्वलित कर आज के कार्यक्रम का शुभारंभ करें। यह रोशनी तमसो मां ज्योतिर्गम्य वाली रोशनी है। इसका अर्थ है कि परमात्मा हमें अज्ञान से निकालकर ज्ञान के प्रकाश की ओर ले जाए और हमारा कार्य सफल हो। हम सभी उस अलौकिक शक्ति, अदृश्य शक्ति को याद करें और धन्यवाद करें कि इसे हमें यह सुंदर जीवन मिला है। Now let us invoke the blessings of Maa Saraswati. Goddess Saraswati is the authority on academics and the arts. Everybody, from musicians to scientists, pray to her for guidance and knowledge. So I request final year dental students to recite the auspicious Saraswati Vandana. Mama, Pani Sa, Maa Saraswati Sha.
सबका बहुत बहुत धन्यवाद। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मे आई नाउ रिक्वेस्ट डॉक्टर एच के अग्रवाल, रजिस्ट्रार पंडित बी डी शर्मा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज रोहतक टू स्टार्ट द कन्वोकेशन प्रोसीडिंग्स। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। ऑनरेबल चांसलर, may I request you to declare the convocation open. By virtue of the authority vested in me as the Chancellor of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, I declare convocation open. Ladies and gentlemen, जोरदार तालियों के साथ इस कार्यक्रम का आरंभ करेंगे। Thank you, sir. May I now request our worthy Vice Chancellor, Dr. Anita Saxena, ma'am, to kindly come on the podium for the welcome address. Please give a huge round of applause. Namaskar, good morning. Your Excellency, Haryana ke Rajyapal aur Pandit Bhagwat Dayal Swasthya Vigyan Vishwavidyalay Rohtak ke Kuladhipati Shri Bandaru Dattatreya ji, Haryana ke Mananiya Mukhya Mantri Shri Manohar Lal ji, माननीय स्वास्थ्य एवं गृह मंत्री जो अभी हमारे बीच बैठे नहीं हैं, श्री डॉक्टर अरविंद शर्मा जी, संसद सदस्य लोकसभा, मंच पर विशिष्ट अतिथि डॉक्टर अनुपमा जी मैडम, अतिरिक्त मुख्य सचिव चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान एवं स्वास्थ्य, मेंबर्स एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ द यूनिवर्सिटी, मंच पर अन्य सम्मानित सदस्य, श्री मनीष ग्रोवर जी पूर्व केंद्रीय सहकारिता मंत्री, डॉक्टर आदित्य दहिया निदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान, डॉक्टर राजबीर सिंह कुलपति महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय, डॉक्टर गजेंद्र चौहान कुलपति लक्ष्मीचंद स्टेट यूनिवर्सिटी ऑफ परफॉर्मेंस एंड विजुअल आर्ट्स रोहतक, डॉक्टर यादव कुलपति बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय, डॉक्टर धीरज डायरेक्टर IIM रोहतक, विश्वविद्यालय न्यायालय के सदस्य एवं इस अवसर पर उपस्थित अन्य गणमान्य अतिथि, विशिष्ट आमंत्रित लोग, फैकल्टी मेंबर्स, ग्रेजुएट्स, पेरेंट्स, स्टूडेंट्स, प्रेस एंड मीडिया। पंडित भगवत दयाल स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय रोहतक के दूसरे दीक्षांत समारोह के ऐतिहासिक अवसर पर इस भव्य सभा का हार्दिक स्वागत करते हुए मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। दूसरा दीक्षांत समारोह करीबन 6 साल के अंतराल के बाद हो रहा है
और इस लंबे अंतराल के कुछ समय हमें कोविड की महामारी के कारण हुआ है। विश्वविद्यालय की ओर से और मैं अपनी ओर से, मैं महामहिम श्री बंडारू दत्तात्रेया जी, हरियाणा के राज्यपाल और यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति का स्वागत करती हूँ। सर, हम आज यहाँ आपकी उपस्थिति से बहुत सम्मानित और विनम्र महसूस कर रहे हैं। इस समय इस अवसर की शोभा बढ़ाने के लिए, अपने व्यस्त कार्यक्रम में से समय निकालने के लिए हम आपके बहुत आभारी हैं। आपकी यात्रा हमारी स्मृति में अमिट रहेगी। सर, लगातार आप हमारे विश्वविद्यालय के विकास का समर्थन करते रहे हैं और हमेशा सभी स्टेक होल्डर्स के बीच एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट की आपने वकालत की है ताकि चिकित्सा सुविधाएं लोगों को उनके दरवाजे तक पहुंचा सकें। सर, आपके निरंतर समर्थन और सपोर्ट से हमारी यूनिवर्सिटी कड़ी मेहनत करेगा और ज़रूरतमंदों तक चिकित्सा पहुंचाएगा। सर, आपके स्वागत करते हुए हमें बहुत खुशी हो रही है। मैं अपने हमारे मुख्य अतिथि श्री मनोहर लाल जी, हरियाणा के मुख्यमंत्री का स्वागत करती हूँ। सर, आपके निर्देश और सलाह इस यूनिवर्सिटी की गतिविधियों को निरंतर प्रोत्साहन देते रहे हैं। आपके निर्णायक नेतृत्व में हरियाणा उत्कृष्ट रहा है और लगातार प्रगति के मार्ग पर चल रहा है। हमने कोविड महामारी के दौरान आपकी प्रॉम्प्ट एक्शन और यूनिवर्सिटी के लिए अनलिमिटेड सपोर्ट को देखा है, जिसके कारण हम सभी साधनों और संसाधनों के साथ हजारों कोविड रोगियों को अच्छी देखभाल प्रदान करने में सक्षम हुए थे। और कई राज्यों के विपरीत हरियाणा में हमारे पास कभी भी ऑक्सीजन की कमी नहीं हुई और वास्तव में हरियाणा ने बहुत सारे पड़ोसी राज्यों के रोगियों का भी इलाज किया। मैं चिकित्सा एवं अनुसंधान विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर जी अनुपमा का स्वागत करती हूँ। मैडम, मैं जब भी आपको समय समय पर फ़ोन करके परेशान करती हूँ तो आप हमेशा ही मुझे एक ऐसी एडवाइस देते हो जो इस विश्वविद्यालय के लिए के हित में होती है, उसके फेवर में होती है, और मैं इसके लिए बहुत आपकी आभारी हूँ। मैं डॉक्टर आदित्य दहिया, डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन रिसर्च, के लिए भी आभार प्रकट करना चाहूँगी, जो बहुत ही प्रॉम्प्टली मेरी रिक्वेस्ट को एड्रेस कर लेते हैं। मैं इस पवित्र और शुभ अवसर की शोभा बढ़ाने के लिए आए हुए अन्य गणमान्य व्यक्तियों, वाइस चांसलर्स, डायरेक्टर्स, प्रिंसिपल्स, डीन्स, अवर फैकल्टी मेंबर्स, ग्रेजुएंट्स, स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स, प्रेस और मीडिया का भी बहुत स्वागत करती हूँ। यह इस विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही गर्व का पल है कि एक बड़ी संख्या में छात्रों को विभिन्न विषयों में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए डिग्री प्रदान की जा रही है। इसके अतिरिक्त शिक्षा में एक्सेलेंस के लिए 90 से अधिक छात्रों को मेडल्स भी प्रदान किए जा रहे हैं। मैं आप सभी को, जो आज के हमारे युवा ग्रेजुएंट्स हैं, अपनी स्टडीज़ को सफलतापूर्वक पूरी करने के लिए और डिग्री प्राप्त करने के योग्य होने पर बधाई देती हूँ। परंतु आपको यह भी ध्यान रखना चाहिए कि एक तरफ आपके माता पिता और दूसरी तरफ विश्वविद्यालय, दोनों ने मिलकर आप पर बहुत अधिक इन्वेस्ट किया है, निवेश किया है, और आज हम दोनों ही, विश्वविद्यालय भी और आपके पेरेंट्स भी, बहुत खुश हैं। चिकित्सा अनुसंधान भी हमारे यूनिवर्सिटी में आगे बढ़ रहा है और इस मौके पर मैं विश्वविद्यालय में चिकित्सा अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए एक विशेष रूप से जो बजट स्वीकृत कर रहा है, उसके लिए मैं फिर एक बार माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार व्यक्त करती हूँ। अच्छी गुणवत्ता वाली रिसर्च के लिए पिछले साल भी सरकार ने कई पुरस्कार दिए हैं, जो हमारे यंग स्कॉलर्स के लिए बहुत एनकरेजिंग है। ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स को मैं ये भी बताना चाहूँगी कि मेडिकल स्कूल में आपकी चिकित्सा पूरी नहीं हुई है, ये एक शुरुआत है। विश्वविद्यालय की डिग्री प्राप्त करना हमारे देश और मानवता की सेवा के लिए एक नए जीवन की शुरुआत है। हमें विश्वास है कि आप जहाँ कहीं भी जाएंगे, आप हमारे अच्छे रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधि होंगे और यूनिवर्सिटी का नाम रोशन करेंगे। हम यह भी आशा करते हैं कि आप विश्वविद्यालय के साथ मजबूत संबंध बनाए रहेंगे, विश्वविद्यालय के एल्यूमिनी के रूप में, जो कि एक बहुत मजबूत ताकत है और हमारी यूनिवर्सिटी की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए बहुत सहायक हो सकती है।
अंत में मैं भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम की कोट पढ़ना चाहूँगी, जो कि आज के बच्चों के लिए, छात्रों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है. वी आर ऑल बॉर्न विद द डिवाइन फायर इन अस. आवर एफर्ट्स शुड बी टू गिव विंग्स टू दिस फायर एंड फिल द वर्ल्ड विद द ग्लो ऑफ इट्स गुडनेस. धन्यवाद. जय हिंद. Thank you, ma'am. We now begin with the award of degrees. May I now request Dr. Devinder Singh Pawar, Dean of Surgical Super Specialties, to kindly continue the convocation proceedings for Master of Chirurgi MCH degrees. I request Honorable Governor and Chancellor of our university for admitting the students. Respected sir, I present to you the candidates for the doctoral degree of Master of Chirurgi from the university and affiliated colleges who have been examined and have been qualified for the degree, to which I pray that they may be admitted. Of the authority vested in me as Chancellor of Pandit Jawaharlal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all the degrees of Doctorate of Medicine, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. May I now request Honorable Governor Sir to kindly award the degrees to the MCH candidates. For this, I call upon stage Dr. Mohammed Sajid, MCH Neurosurgery from PGIMS Rohtak. And I request everybody to please give loud round of applause to Dr. Mohammed Sajid. तालियों की आवाज रुकनी नहीं चाहिए. It's a dream moment for these candidates. ऑडियंस से मैं गुजारिश करूंगी, कृपया उत्साह वर्धन करते रहें, सबकी बारी आएगी. नेक्स्ट में आई कॉल अपॉन डॉक्टर वरदान पांडे. थैंक यू सर. नेक्स्ट आई कॉल अपॉन डॉक्टर वरदान पांडे फॉर एमसीएच न्यूरो सर्जरी फ्रॉम पीजीआईएमएस रोहतक. I now call upon stage Dr. Chandrodaya Kumar for MCH Pediatric Surgery from PGIMS Rohtak again. A big round of applause. Thank you, sir. Now I request Honorable Chancellor, sir, and Honorable CM sir, to please kindly take your seats. Thank you so much, sir. May I again request Honorable Chancellor, sir, and CM, sir, to kindly take your seats. Thank you, ma'am. Now we move on to the award of MD degrees. May I request all the MD degree holders of the departments of Dermatology,
respiratory medicine, pediatrics, radiation oncology, radio diagnosis, community medicine, general medicine, and psychiatry to please kindly stand on their seats. Now I would request Dr. Ashok Chauhan, Dean Faculty of Medicine and Allied Departments, Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, for presenting the candidates for Doctor of Medicine MD degrees. Respected sir, I present to you the candidates for the Master of Degree, Doctor of Medicine from the university and the affiliated college, whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree, to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as Chancellor of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all the degrees of Doctor of Medicine, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, sir. Thank you, sir. I request the students to kindly bow down and then take their seats. Thank you. May I now request all the MS degree holders of departments of Anesthesiology and Critical Care, Ophthalmology, General Surgery, Otorhinolaryngology, Orthopedics, Obstetrics and Gynecology to kindly stand on their seats. I would now request Dr. M.G. Vashisht, Dean Faculty of Surgery and Allied Departments, UHS Rohtak, for presenting the candidates for Master of Surgery, the MS degrees, along with MD Anesthesiology and Critical Care. Respected sir, I present to you the candidates for the Master degree of Surgery, Master of Surgery, MS, from the university and affiliated colleges, whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree, to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as Chancellor of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to degree of Master of Surgery, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, sir. Thank you, sir. Now I request the students to please bow down and take their seats. Now it's the time for the award of MD degrees, preclinical and paraclinical sciences. May I request all the MD degree holders of paraclinical departments of pathology, pharmacology, microbiology, forensic medicine, and preclinical departments of anatomy, physiology, and biochemistry to kindly stand on their seats. I would now request Dr. Suresh Kantarathi, Dean Faculty of Preclinical Sciences, Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, for presenting the candidates for Doctor of Medicine MD degrees. Respected sir, I present you the candidates for the Master degree of Doctor of Medicine from the university and the affiliated colleges, whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree, to which I pray that they may be admitted. By virtue of authority vested in me as a Chancellor of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degrees of Doctor of Medicine, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, ma'am, and thank you, sir. I request the students to please bow down and take their seats. May I request all the MDS degree holders to kindly stand on their seat. MDS degree holders to kindly stand on their seats. May I now request Dean Faculty of Dental Sciences, Dr. Sanjay Tiwari,
to kindly present the students of MDS degrees. Respected sir, I present to you the candidates for the Master degree of Master of Dental Surgery from the university and the affiliated colleges whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for a degree to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degree of Master of Dental Surgery, and I charge you that ever in your life, thought, action and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, sir. I would request the students to please bow down and take their seats. Now I request all the students of Masters of Pharmacy, MSc Nursing, MPhil degree holders to kindly stand on their seats. And may I now request Dr. Gajendra Singh, Dean Faculty of Pharmaceutical Sciences, University of Health Sciences, Rohtak, to kindly come for presenting the candidates for Master of Pharmacy, MSc Nursing and MPhil. By virtue of the authority. Respected sir, I present to you the candidates for the Master degree of Master of Pharmacy, MSc Nursing, MPhil from the university and the affiliated colleges whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degrees to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degree of M Pharma, MSc Nursing, MPhil, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, sir. I request the students to please bow down and take their seats. This completes the award of all the master's degree of the university. Now it is time for the dream moments for the deserving best candidates. So may I request Dr. Gajendra Singh, Dean Student of Welfare, Pandit B.D. Sharma UHS, for presenting the winners of gold and silver medals in MBBS and BDS in the previous years to our chief guest, Honorable Chief Minister of Haryana, Shri Manohar Lal Ji. Respected sir, I present to you the candidates for the award of gold and silver medals in MBBS, BDS, BPT, B-Pharm, BSc Nursing courses from 2017 to 2022. I pray the chief guest, Shri Manohar Lal Ji, Honorable Chief Minister of Haryana, to grant the medals to the meritorious graduates. Thank you, sir. Now we'll be starting with MBBS Best Graduate of the University, Dr. A. S. Seni Memorial Gold Medal. And the medal for 2017 goes to Dr. Chetna from Goldfield Institute, Faridabad. I request everybody to kindly keep applauding for the candidates. It's a great moment of honor for everyone who's coming here. For 2018, Dr. Apurva Goyal. 2019, Dr. Aditya from BPS Khanpur. Dr. Apurva Goyal is from SDT Gurugram. Dr. Aditya, BPS Khanpur. Gold.
Dr. Aditya, BPS Khanpur. Dr. Aditya from BPS Khanpur. Dr. Neha from BPS Khanpur. Dr. Sanpreet Kaur from SKHM Mewat. Now receiving the medal is Dr. Neha from BPS Khanpur for year 2020. A big round of applause. Taliyon ki awaaz rukni nahi chahiye. It's a dream moment for these candidates and their parents, as well as they have brought honor to the university and PGIMS Rohtak. Now it's the time for the university silver medals. For 2017, the award goes to Dr. Vatsala Vats from MAMC Agroha. Silver medal pe taaliyan kam nahi honi chahiye. It is equivalent. Dr. Diya Agarwal from SGT Medical College, Gurugram. Dr. Karishma Dhankar from PGIMS Rohtak. Big round of applause for these students. Dr. Sapna from MAMC Agroha. Dr. Pooja Singla. Dr. Pooja Singla from MAMC Agroha. Taliyan bajti rehni chahiye in bachcho ke liye. Dr. Muskan from PGIMS Rohtak. Now it is time for Shri B.P. Jain Memorial Gold Medal, the best graduate of PGIMS Rohtak. For 2017, the medal goes to Dr. Ankita. Please clap loudly for your friends. It's a big honor to be at this place receiving this prestigious medal for them and all of us as well. For 2018, Dr. Navneeti Malik. For year 2019, the medal goes to Dr. Karishma Dhankar. Dr. Aastha Garg from 2021 year back. Thank you.
I request everybody to kindly applaud for the candidates. Now we have Dr. Muskan from year 2022. This is her second medal after the university silver medal. She is also the best graduate of PGIMS Rohtak. Now it's the time for PGI silver medals. For 2017, we have Dr. Akanksha Kharab. A big round of applause for this girl. She has been a marvelous student from this college. For 2019, we have Dr. Shubham Rai. सर लड़के भी आएंगे अभी लड़का ही भेज रहे हैं आपके लिए तो वुमन एम्पावरमेंट है आपके राज में डॉक्टर शुभम राय फ्रॉम 2019 अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द फर्स्ट बॉय Then from 2020 batch, we have Dr. Rajat Bhatt, sir ki ichha ko pura karte hue ek aur ladka. A big round of applause. Now we move on to Dr. Inderjeet Diwan, gold medal in anatomy from PGIMS Rohtak. For year 2017, the medal goes to Dr. Monica Kalyan. For year 2018, the medal goes to Dr. Vrinda. For 2020, the medal goes to Dr. Lovely. तालियों की गड़गड़ाहट बनाए रखिए Dr. Anjali from year 2021. From year 2022 for gold medal in anatomy. This is Dr. Muskan's third medal here on this podium. So please, she deserves a very, very big round of applause. Now here comes the turn for Dr. Basant Lal Sirohiwal Memorial Gold Medal in Forensic Medicine from PGIMS Rohtak. For 2017, the Basant Lal Sirohiwal Memorial Gold Medal in Forensic Medicine goes to Dr. Jalaj Jain. He is serving this university again as postgraduate student or as SR in orthopedics. For 2019, we have Dr. Sarthak Vadera. He is the person who has got first rank in his PG at PGIM at Chandigarh and he has brought honors to this university. A big round of applause for this student. For year 2020, we have Dr. Preeti Bansal. A big round of applause for this girl.
For year 2021, we have our student Dr. Pratibha Chauhan. तालियां नहीं रुकनी चाहिए इन बच्चों के लिए. For year 2022, we have Dr. Ankush. So these are the gold medalists in forensic medicine. Now it's moment for Dr. Sushila Rathi, gold medal in obstetrics and gynecology from PGIMS Rohtak. Dr. Ankita Yadav from 2017. We have Dr. Rajat Bhatt from year 2020, I'm sorry. This is his second medal. So please give a loud round of applause for him again. Dr. Manik Agarwal from year 2021. And Dr. Rashmi from year 2022. So this completes the list of the MBBS awardees. इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए अब हम सम्मानित करेंगे medalist of Bachelor of Dental Surgery for the year 2017. The University Gold Medal goes to Zoya Singh from BRS Dental College, Panchkula. Ladies and gentlemen, a big round of applause, please. Next, we have the PGIDS gold medal for Dr. Arunima Agarwal from our institute. Please give a big round of applause. The silver medal from our institute goes to Nisha Kumari. तालियों की गड़गड़ाहट से इन बच्चों का प्रोत्साहन कीजिए. ये सब हमारे ही विद्यार्थी हैं. For year 2018, University Gold Medal goes to Suhani Maheshwari from PDM Dental College, Bahadurgarh. सालों की मेहनत आज एक मेडल के तौर पर इनके सामने प्रस्तुत है, तो कृपया तालियों में कोई कमी ना रहने दें. ये आप सबके, हम सबके लिए प्रेरणा के स्रोत हैं. University silver medal goes to Madhvi Vik from Sudhar Rastogi Dental College, Faridabad. Nari sashaktikaran ka jeevant udharan aaj hamare beech hai. PGIDS gold medal goes to Aparna. Proceeding to the year 2019, ladies and gentlemen, the University Gold Medal goes to Riddhi Bola from BRS Dental College, Panchkula. Taaliyan bajayein aur inka protsahan karein. The PGIDS Gold Medal from our institute goes to Varsha Agarwal. ये सब होनहार विद्यार्थी
हम सबके ही विद्यार्थी हैं, प्लीज तालियों को रोके नहीं। द PGIDA सिल्वर मेडल गोज टू शिखा रोहिल। कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल दीज मेडल होल्डर्स। विल फर्दर प्रोसीड। For year 2020, University Silver Medal goes to Tania Gautam from Swami Devi Dayal Dental College, Panchkula. Years of hard work and patience is quite fruitful in this. Your PGIDS Gold Medal goes to Deepti Chikara. PGIDS Silver Medal goes to Harshita Vadva. For the year 2021, the University Silver Medal goes to Himanshi Kumari from Manav Rachna Dental College, Faridabad. Himanshi Kumari from Manav Rachna Dental College, Faridabad. Please give a huge round of applause, ladies and gentlemen, and motivate them that they proceed further in their journey. The PGIDS gold medal goes to Siddhant Goyal. For year 2022, University Gold Medal goes to DSV Sinduja from Manav Rachna Dental College, Faridabad. University Silver Medal goes to Jasmine Kaur from DAV Dental College, Yamunanagar. आपकी तालियों से देवी और सजनों इनको बहुत प्रोत्साहन मिलेगा। PGIDS गोल्ड मेडल गोज टू जानवी। एंड द लास्ट मेडल फॉर BDS PGIDS सिल्वर मेडल गोज टू चारु गोयल। The BDS awards, we have with us the BSc Nursing, B Pharmacy and BPT Gold and Silver Medals. To beginning with the BSc Nursing Awards, for the year 2017, the University Gold Medal goes to Ritu Saharan from MAMSI Agroha. हम सभी डॉक्टर्स इन नर्सिंग स्टाफ के योगदान के बिना अधूरे हैं, प्लीज इन्हें भी बहुत प्रोत्साहन दीजिए। द PGIDS गोल्ड मेडल गोज टू प्रिया फॉर BSc नर्सिंग। फॉर ईयर 2018 यूनिवर्सिटी गोल्ड मेडल गोज टू पारुल फ्रॉम MAMSI अग्रोहा। PGI gold medal goes to Anu. For year 2019, University gold medal goes to Neha from MAMSI Agroha.
J gold medal goes to Bindu. For the year 2020, the University Gold Medal goes to Shalu from National College of Nursing, Hisar. The PGI Gold Medal goes to Uma. For year 2021, University Gold Medal goes to Kanchan from National College of Nursing, Hisar. And PGI Gold Medal goes to Mahima. For the year 2022, the University Gold Medal for BSc Nursing goes to Suman from BDM College of Nursing, Jhajjar. PGI gold medal goes to Prerna Mann. Prerna Mann. With this, we complete the BSc Nursing Awards. Now we have the awards for the Bachelor of Pharmacy. The University Gold Medal for the year 2016 goes to Dipanshu Sharma from BS Anangpuria Institute of Pharmacy, Faridabad. The PGI gold medal goes to Ankita Sehgal. For year 2017, University gold medal goes to Anjali Kapoor from BS Anangpuria Institute of Pharmacy, Faridabad. And PGI gold medal goes to Anjali Rathi. For the year 2018, the University gold medal goes to Mini Jha from BS Anangpuria Institute of Pharmacy, Faridabad. And the PGI gold medal goes to Pooja. For year 2019, University gold medal goes to Vanisha Singhal from Guru Gobind Singh College of Pharmacy, Yamunanagar. Devi aur Sajno, thode hi reh gaye, please zordar taaliyon se swagat kare. For the year 2020, the University gold medal goes to Gautam from College of Pharmacy, PGIMS Rohtak. He is also the PGI gold medalist. So a big round of applause for him getting two awards consecutively. The University gold medal as well as the PGI gold medal. Gautam from PGI Rohtak. University gold medal goes to Nishant from Shri Ram College of Pharmacy, Ramba, Karnal, for year 2021. Then we have PGI gold medal for Barkha Gupta for year 2021. For the year 2022, we have University gold medal for Neel Mani from Shri Ram College of Pharmacy, Ramba, Karnal. And the PGI gold medal goes to Jatin. With this, we are through with these awards. Now, we have the Bachelor of Physiotherapy Award. For the year 2016, the University gold medal goes to Priya Suhag from TTDI Physiotherapy College, Yamunanagar. And PGI gold medal goes to Reshma Khan for the year 2016. For year 2017, University gold medal goes to Varmeet Kaur from TTDI Physiotherapy College, Yamunanagar. PGI gold medal goes to Jyoti Bagdi. For the year
2018, the University Gold Medal goes to Masoom Goyal from MAMSI Agrawa. MAMC. And the PGI Gold Medal goes to Ritu Tomar. For year 2019, PGI Gold Medal goes to Dimple. For the year 2020, the University Gold Medal goes to Ridham Sharma from TTDI Physiotherapy College, Yamunanagar. The PGI Gold Medal goes to Kusum. So just last two medals, so please keep a huge round of applause. For year 2021, University Gold Medal goes to Purnima from TTDI Physiotherapy College, Yamunanagar. And the last award of this convocation goes for PGI Gold Medal goes to Ripakshi Budiraja for year 2021. Huge round of applause, ladies and gentlemen. जोरदार तालियों से इन सभी मेडलिस्ट का एक बार तहे दिल से स्वागत और इन्हें मुबारकबाद दी जाए. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच. मे आई नाउ रिक्वेस्ट डॉक्टर गजेंद्र सर टू काइंडली एस्कॉर्ट ऑल द डिग्निटरीज टू देयर चेयर एंड दे मे प्लीज टेक देयर सीट्स. थैंक यू सर. Now we proceed to the award of the MBBS degrees. May I now request all the MBBS degree holders to kindly stand on their seats. And may I request Dr. Kuldeep Singh Lalar, Dean PGIMS, to kindly come and present the candidates for Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBBS degree. To VC ma'am. Respected ma'am, I present to you the candidates for the bachelor degree of Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, MBBS from the university and the affiliated colleges whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as the Vice Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degree of Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBBS, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. I request all the students to bow down once and take their seats. Thank you. Now, may I now request all the BDS degree holders to kindly stand on their seats. I request Dr. Sanjay Tiwari, sir, Dean Faculty of Dental Sciences, to kindly come for presenting the candidates for BDS degree. Respected madam, I present to you the candidates for the Bachelor degree of Bachelor of Dental Surgery, BDS, from the university and affiliate colleges, whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree to which I pray that they may be. By virtue of the authority vested in me as Vice Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degree of Bachelor of Dental Surgery, BDS, and I charge you that ever in your life, thought, action, and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, ma'am and sir. May I request all the students to bow down and take their seats. Now, may I now request all the degree holders in Bachelor of Pharma, BPT and all paramedical courses, the BSc OT, BSc Optometry, BSc MLT, BSc Perfusion Technology, BSc Radiography and Imaging Technology and BSc in Radiotherapy to kindly stand on their seats.
And may I request Dr. Roop Singh, Principal, College of Physiotherapy, to kindly come and present these students for their degrees. Respected ma'am, I present to you candidates for the bachelor degree of B Pharma, BPT, BSc OT, BSc Optometry, BSc MLT, BSc Perfusion Technology, BSc Radiology and Imaging Technology, and BSc in Radiotherapy from the university and the affiliated colleges whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree to which I pray that they may be admitted. By virtue of the authority vested in me as Vice Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you to the degree of B Pharmacy, BPT, BSc, OT, BSc Optometry, BSc MLT, BSc Perfusion Technology, BSc Radiography and Imaging Technology, BSc in Radiotherapy, and I charge you that ever in your life, thought, action and conversation, you prove yourselves worthy of the same. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. I request the students to bow down and take their seats. Thank you, everyone. May now request all the BSc Nursing and Post Basic Nursing degree holders to kindly stand on their seats and request Professor Sunita Kumari, Dean, Faculty of Nursing, to kindly come on the stage for presenting the degrees. Good morning, ma'am. Respected ma'am, I present to you the candidates for the bachelor degree of BSc Nursing and Post Basic BSc Nursing from the university and the affiliated colleges whose names are set out in the list and who have been examined and have been qualified for the degree to which I pray that they may be admitted. Please ma'am. By virtue of the authority vested in me as the Vice Chancellor of the Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I admit you all to the degree of BSc Nursing and Post Basic Nursing, and I charge you that ever in your life, thought, action and conversation, you prove yourself worthy of the same. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, everyone. With this, we complete all the award of degrees and we will proceed the convocation further. A big round of applause from this hall to all the candidates who are sitting over here, to the respected faculty and for the dignitaries on the dais. A big round of applause. Now we come to the pious moment of Hippocratic Oath. Now I request our worthy Vice Chancellor, Dr. Anita Saxena ma'am, to kindly come on the podium for the administration of Hippocratic Oath. May I request all the graduates to stand on their seats and put their right hand on their heart for the oath taking ceremony. Please repeat after me. As a member of the medical profession, I solemnly pledge to dedicate my life to the service of humanity, the health and well-being of my patient will be my first consideration. I will respect the autonomy and dignity of my patient. I will maintain the utmost respect for human life. I will not permit considerations of age, disease, or disability, creed, ethnic origin, gender, nationality, political affiliation, race, sexual orientation, social standing, or any other factor to intervene between my duty and my patient. I will respect the secrets that are confided in me, even after the patient has died. I will practice my profession with conscientious and dignity and in accordance with good medical practice.
I will foster the honor and noble traditions of the medical profession. I will give to my teachers, colleagues and students the respect and gratitude that is their due. I will share my medical knowledge for the benefit of the patient and the advancement of health care. I will attend to my own health, well-being and abilities in order to provide care of the highest standard. I will not use my medical knowledge to violate human rights and civil liberties, even under threat. I make these promises solemnly, freely, and upon my honor. Thank you. Thank you, ma'am, and thank you, dear students. I now request Dr. Rakesh Thankad, Controller of Examination, University Health Sciences, Rohtak, to present this scroll to Honorable Chancellor, sir. And I humbly request Honorable Chancellor, University of Health Sciences, Rohtak, Shri Bandaru Dattatreya ji, to kindly put a signature on the scroll containing the names of all the degree recipients. Ladies and gentlemen, this scroll will be preserved by the university for our own record purposes. And it has the names of each medical graduate that we have honored today here. Thank you, sir. Keep on applauding for these onerous moments for this university. A big round of applause. May I request all the respected dignitaries on the dais to kindly release the souvenir which is already placed on your tables. Ladies and gentlemen, this is a big moment. This souvenir being brought out today on this occasion captures the magnificent moments and outstanding achievements of our health university. So all of you may please... A big round of applause for this generous moment of our magnificent moment of this university. Thank you so much, sirs and ma'am. Please take your seats. कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं हमारे आज के इस दीक्षांत समारोह के मुख्य अतिथि हरियाणा प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी से निवेदन करती हूँ कि वे मंच पर आए और इस पावन अवसर पर हम सभी को संबोधित करें. हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए जोरदार तालियों से उनका स्वागत किया जाए. आज के इस बहुत ही पवित्र समारोह में मंच पर विराजमान पंडित भगवतलाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के हमारे चांसलर महोदय, हरियाणा के माननीय राज्यपाल श्री बंडारू दत्तात्रेय जी, विश्वविद्यालय की कुलपति डॉक्टर मैडम सक्सेना जी, हमारी ACS हेल्थ और मेडिकल साइंसेज मैडम जी अनुपमा जी, उपस्थित सभी
मंचासीन श्रेष्ठ जन, यहाँ उपस्थित अन्य विश्वविद्यालयों के भी कुलपति महोदय, आज के इस समारोह में ऐसे हमारे जो डॉक्टर बंधु हैं, अपनी शिक्षा प्राप्त करके दीक्षांत की ओर एक प्रकार से आज ये जो कदम आगे बढ़ करके और समाज में सेवार्थ आगे आप लोग जाने वाले हैं, ऐसे सभी हमारे डॉक्टर बंधुगण, उपस्थित अन्य सभी फैकल्टी समेत सज्जन वृंद, पत्रकार छायाकर मित्रों, आज के समारोह में बहुत ही एक गर्व की अनुभूति हो रही है कि वास्तव में जीवन के अंदर एक पवित्र काम को करने वाले ऐसे श्रेष्ठ बंधु जो अपने प्रोफेशन के नाते या हायर एजुकेशन के नाते जो भी डॉक्टर चिकित्सा इसमें अपनी ग्रेजुएशन करने के बाद आगे बढ़ेंगे, आज मैं उन सबको और साथ में आए हुए उनके अभिभावक माता पितागण उनको सबको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामना देता हूं। महामहिम राज्यपाल जी के उपस्थिति से इस कार्यक्रम की शोभा और अधिक बढ़ गई है। हमारे राज्यपाल महोदय स्वयं एक शिक्षाविद हैं, एक मंजे हुए राजनीतिज्ञ हैं, केंद्र में मंत्री के रूप में भी इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं, उड़ीसा के आप अपना आंध्र प्रदेश के आप रहने वाले हैं, बहुत पुराने समय से समाज के साथ जुड़े सेवा कार्यों के साथ भी इनका पूरा संबंध है। आज उनको हमारे बीच में पा करके हम बहुत ही भाग्यशाली हैं और मैं उनका आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने विश्वविद्यालय में आकर के और इस दीक्षांत समारोह में भाग लेकर और जो विद्यार्थी उनको डिग्रीज और मेडल्स ये सब दिए हैं, डिग्रीज हैं, मेडल्स हैं, पदक पुरस्कार पाने वाले यहाँ सभी होनहार विद्यार्थी, खास करके उनमें टॉपर्स हैं, उन्होंने भी मेहनत करके और यहाँ तक अपनी यात्रा पूरी की है। मैं समझता हूँ कि इससे जिन लोगों को आज मेडल नहीं भी मिले होंगे, जो टॉपर नहीं भी रहे होंगे, उनको भी प्रेरणा मिलती है। जीवन में शिक्षा ग्रहण करना, प्रशिक्षण लेना, ये जीवन का एक अभिन्न अंग है, लगातार चलता है, चाहे वो किसी भी रूप में चलता रहे। तो हमको हमेशा अपने मन में एक उत्साह ऐसे बना के रखना चाहिए कि हम हमेशा ही ऐसे कामों में आगे बढ़ते रहें। मित्रों, ये समारोह, वैसे तो दीक्षांत समारोह में बहुत से विश्वविद्यालयों में मेरा जाना होता है, लेकिन आज मालूम नहीं ऐसा लगता जैसे बहुत बड़ा विशेष ये कार्यक्रम है। इसकी विशेषता इसमें से लगती है कि जो बंधु यहां से शिक्षा प्राप्त करके आगे बढ़ेंगे, वो केवल कोई प्रोफेशन प्राप्त करने के लिए नहीं, बल्कि उनके अंदर एक मन की भावना सेवा की होती है और वो किसी ना किसी के जीवन को बचाने के लिए हमेशा उत्सुक रहते हैं, तत्पर रहते हैं कि किसी को तकलीफ हो जाए उसको कैसे उसकी तकलीफ को दूर करना, इवन यानी जीवन संकट में है उसको भी जीवन को बचाना, ये बहुत बड़ा काम है। भले हम भगवान तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन भगवान से कम भी नहीं है, भगवान मान तो सकते हैं। इस प्रकार का डॉक्टरी का ये प्रोफेसर, इसमें आप लोग आगे बढ़ रहे हैं, आपकी जो जीवन शुरू होगा, तो ऐसा कहते हैं कि एक डॉक्टर जब बन जाता है तो भले वो सर्विस करने लग गया या किसी और काम में अपने निजी के व्यवसाय में लग गया, तो उसको जीवन भर सेवानिवृत्त नहीं कहा जा सकता। जैसे एक आर्मी में कोई अधिकारी होता है, उस अधिकारी का जो डेजिग्नेशन होता है वो अपनी नौकरी पूरी करने के बाद वही डेजिग्नेशन का लगातार चलता है, उसको कभी एक्स कर्नल, एक्स जनरल, एक्स कैप्टन ये नहीं कहते हैं, वो लगातार अपने जीवन का उस औहदे को लेकर के अंतिम सांस तक चलता है। ऐसे ही डॉक्टर होता है, डॉक्टरी भी के भी अपनी सेवानिवृत्ति के बाद भी वो एक्स डॉक्टर नहीं होता। डॉक्टर का एक ऐसा उसका काम है कि बड़ी आयु के बाद भी लोगों की श्रद्धा रहती है, बहुत सी कंट्रस्ट कंसल्टेशन उनसे करते रहते हैं कि डॉक्टर साहब
मैं इस डॉक्टर के पास गया था और उन्हें ये मुझे बताया है, जरा आप भी इसके ऊपर अपनी सलाह दीजिए, मशवरा दीजिए, कंसल्टेशन मुझे दीजिए। तो डॉक्टर के प्रति और खास करके एक अच्छे डॉक्टर के प्रति लगातार ये जो श्रद्धा का भाव रहता है, एक बहुत ही हमको बाकी समाज से ये अलग हमको करता है। समारोह में एक संकल्प लिया है, एक ओथ ली है, बहुत अच्छी ओथ। मैं बैठ पढ़ रहा था कि वास्तव में ही एक मन के पवित्र भाव को जागृत करने के लिए वो ओथ है। एक प्रश्न मेरे मन में है, मैं पहली बार इस मंच पर उसको शेयर कर रहा हूं। ग्रीक साइंटिस्ट, ग्रीक में जो भी डॉक्टर्स हैं उनको हिप्पोक्रेट्स कहा गया है, लेकिन ये हिप्पोक्रेसी शब्द जो है ये बड़ा अटपटा शब्द है। कहीं ना कहीं जिसको पता नहीं होता कि ये हिप्पोक्रेट ओथ क्यों ली गई है, जो तो जानकार है उनको तो पता है, जो जानकार नहीं होते उनके मन में एक प्रश्न खड़ा हो जाता है। विशेष तौर पर हिप्पोक्रेसी का तो मतलब कुछ और होता है, हिप्पोक्रेसी मतलब अंदर कुछ और बाहर कुछ और, तो उसके जीवन का तालमेल होता नहीं है। तो मैं तो हमारे जो मेडिकल एजुकेशन के जितने भी यहाँ एक्सपर्ट हैं, विशेषज्ञ हैं, हमारे यूनिवर्सिटी के फैकल्टी के लोग हैं, हमारी वाइस चांसलर हैं, हमारे डिपार्टमेंट से मैडम जी और मां बैठी हैं, जरूर एक बार विचार करिए, और अच्छा कोई नाम हो सकता है इस ओथ का। मैं किसी के मन को ऊहापोह में डालना नहीं चाहता, लेकिन मेरा एक मन का विचार है, मैंने खुले में रखा, विचार करिए। बहुत अच्छी अच्छी प्रैक्टिस, उसकी खोज, उसका ज्ञान मेडिकल साइंस में करने वाले बहुत लोग हुए हैं, हम जरूर उस पर विचार करें। ये विश्वविद्यालय बहुत पुराना विश्वविद्यालय, यानी मेडिकल साइंस का हरियाणा का तो पहला विश्वविद्यालय, 1960 में शुरू हुआ। 68 ईयर्स इस विश्वविद्यालय के माध्यम से हम लोगों की सेवा करने वाले लोगों को तैयार कर रहे हैं। मैं एक बात जरूर इस मंच पर साझा करना चाहता हूं कि मेरी अपनी पढ़ाई रोहतक में ही हुई है, और ये पास में ही नेकीराम शर्मा गवर्नमेंट कॉलेज, जिसके वाइस चांसलर हमारे डॉक्टर राजवीर जी बैठे हैं, इसी विश्वविद्यालय का मैं छात्र रहा हूं। प्री मेडिकल किया, मन में इच्छा हुई कि डॉक्टर बनेंगे, लेकिन किन्हीं कारणों से शरीर का डॉक्टर तो नहीं बन पाया, लेकिन समय के घुमाव में इधर से उधर घूमते हुए समाज का डॉक्टर जरूर बना हूं मैं आज। समाज में कितने ही उतार चढ़ाव, कितनी परिस्थितियां, कितना ही समस्याएं आती हैं, कितने कठिनाइयां आती हैं, उनको हल कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है लगातार। और मुझे अच्छा लगता है कि किसी समस्या का समाधान ढूंढने के लिए जब मुझे कोई सहयोग करता है या हमारे अपने में विचार आता है तो तुरंत लागू करने की इच्छा रहती है। मैं खुला आह्वान करता हूं हरियाणा की जनता को, आप समस्या लाओ, हम समाधान देंगे, पीछे नहीं हटेंगे। इसलिए आज मुझे वो अपने व्यक्तिगत जीवन के क्षण जो हैं वो याद आ रहे हैं। इस विश्वविद्यालय के बारे में कहा जा सकता है कि यहाँ की शिक्षा, यहाँ का शिक्षण, यहाँ का अनुसंधान, रिसर्च, ये भी उच्च कोटि की है, बहुत आगे हम बढ़ रहे हैं। अभी जो मुझे बताया गया है कि हमने अपने बजट भाषण में भी घोषणा की थी और वो काम नजदीक हो गया है कि ट्रीटमेंट के नाते रीनल किडनी का ट्रांसप्लांटेशन ये हम बहुत जल्दी शुरू करने जा रहे हैं, एंड दिस विल बी फर्स्ट गवर्नमेंट कॉलेज, मेडिकल कॉलेज ऑफ हरियाणा, जिसमें हम ये शुरू कर रहे हैं। प्राइवेट में बाकी जगह है, लेकिन सरकारी में किडनी ट्रांसप्लांटेशन का काम करने जा रहे हैं। ऐसे एक नया कोर्स ये भी हम शुरू करने जा रहे हैं, वो मेरी बजट की घोषणा है, जिसके अंदर एक ज्वाइंट डिग्री मेडिकल टेक्नोलॉजी और बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, इसकी भी एक कंबाइंड डिग्री, इसका भी एक कोर्स, ये हमने विचार कर लिया है, उसको भी लागू कर रहे हैं। बहुत बड़ी आवश्यकता है आज, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग की भी बड़ी आवश्यकता है, मेडिकल टेक्नोलॉजी की तो है ही है, लेकिन ये दोनों अलग अलग कोर्सेज विद्यार्थियों को पढ़ने पड़ते हैं। विद्यार्थी, एक ही विद्यार्थी एक ज्वाइंट डिग्री के नाते इसको पढ़ेगा तो उसका बहुत बड़ा एक लाभ ये हमारा होगा। हमारे यहाँ जहाँ तक मेडिकल एजुकेशन की बात है, लगातार इस पर हम ध्यान दे रहे हैं। हमने घोषणा की थी 2014 में कि हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज होगा और वो
जहां तक उसको पूरा करने के लिए रोड मैप है वो हमने बना लिया है। इसमें हमारे अभी तक सरकारी और प्राइवेट मिला के 13 मेडिकल कॉलेज ये इस समय काम कर रहे हैं और एक 11 मेडिकल कॉलेज ऐसे हैं या तो निर्माणाधीन है और या उनकी घोषणा हो चुकी है, कुछ का शिलान्यास हो चुका है। आने वाले 5-4 साल के अंदर कोई भी जिला ऐसा नहीं रहेगा जिसके अंदर मेडिकल कॉलेज नहीं होगा। और आज जो 2014 के अंदर 700 सीटें मेडिकल कॉलेज की एडमिशन मिलता था हरियाणा के सभी मेडिकल कॉलेजेस में, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, आज वो संख्या बढ़कर के 1750 हो गई है। और आने वाले 5 साल के बाद जब ये सारे मेडिकल कॉलेज तैयार होकर के एडमिशन शुरू कर देंगे ये संख्या 3000 पहुंच जाएगी। 3000 छात्र डॉक्टर बनने के लिए यहां तैयार होंगे। अब ये ठीक है कि इस कला के डॉक्टर जितने चाहिए हमारे पास बहुत कम है। WHO का एक पैरामीटर है कि 1000 आबादी पर एक डॉक्टर होना चाहिए। हमारी आबादी अगर हम 2,80,00,000 मान लें तो 28,000 डॉक्टर आज हमें चाहिए, जबकि आज जब सारे सरकारी डॉक्टर 6,000 से 7,000 हैं, प्राइवेट लगा लें तो इतने ही प्राइवेट होंगे, 12,000-13,000 से 14,000 से ज़्यादा डॉक्टर नहीं हैं। 28,000 के हिसाब से अभी संख्या 50% है। तो हम चाहते हैं कि जितने डॉक्टर अब तैयार हों वो सारे समाज सेवा के लिए आगे आए, सरकारी नौकरी प्राथमिकता पर करें। अगर सरकारी नौकरी करते समय कुछ अनुभव ज़्यादा हो जाए, प्राइवेट में जाना चाहे जाए, लेकिन पहले दिन से ही जिनकी इच्छा हो जाती है कि हम सरकारी नौकरी सेवा भाव से करने की इच्छा के बजाय कहीं अच्छी सैलरी लेकर के प्राइवेट में जाएं और सेवा के बजाय मेवा की इच्छा हो जाती है, उसको थोड़ा काबू करना है। हमने इसके लिए पॉलिसी बनाई है, क्योंकि निश्चित रूप से यहाँ कुछ लोग ये इच्छा कर रहे होंगे, कोई विषय पर जरूर बोले। हमने कहा कि आप जो भी सरकारी कॉलेज में मेडिकल एजुकेशन प्राप्त करता है वो अपने आप को एक थोड़ा सा बांध के रखे कि मुझे सरकारी सेवा में कुछ समय लगाना है। ऐसा नहीं कि आज पास किया, पोस्ट ग्रेजुएशन की, कहीं विदेश में गए, अच्छा सा कहीं हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में बड़ी अच्छी सी नौकरी मिल गई, स्टेट का लाभ नहीं हो रहा, स्टेट की जनता का लाभ नहीं हो रहा। अगर हमको 28,000 डॉक्टर्स की सेवा जनता के लिए, खास करके गरीब जनता की पैदा करनी है, तो कुछ डॉक्टर्स को अपने आप को बांधना पड़ेगा कि नहीं, हम सेवा हरियाणा के अंदर करेंगे। हरियाणा के अंदर नहीं भी करेंगे, मानो आर्मी में जाएंगे, मानो सरकारी सेवा सेंट्रल गवर्नमेंट की है, ESI की है, कुछ भी है, लेकिन सेवा के लिए करें, मेवा के लिए ना करें। और जो मिलता है सरकारी सेवा में उसी को मेवा मान लें, उसी से काम चला लें। जो प्रलोभन शुरू हो जाते हैं इसको रोकना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा खर्च होता है इस सारे सिस्टम में। हमारा जो बजट है, आज बजट के बारे में इतना ही बताऊंगा मैं कि हमारा जो हेल्थ का बजट है वो लगभग 7,300 करोड़ है, और जो मेडिकल एजुकेशन का है वो 3600 करोड़ है। सब मिला लें तो 11,000 करोड़ रुपया मेडिकल सेवा के लिए जाता है। और जब ये मेडिकल कॉलेज सब और 10-12-13 जो और बन रहे हैं वो सब बन जाएंगे तो ये बजट 16-17,000 करोड़ चला जाएगा। अब ये 16-17,000 करोड़ कहीं से लाएंगे तभी तो देंगे, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा हमको ये सिस्टम ही बदलना है कि हम सरकारी सेवा में अपना मन बना कर रखें, उसमें जाएं। हाँ, अगर जो मेवा कमाने के लिए जाएगा उसका थोड़ा योगदान जब वो कमाने लगेगा, आज नहीं, जब वो कमाने लगेगा उसका एक शेयर आज की शिक्षा के बदले वो देगा। उसके माता पिता पर कोई खर्च नहीं डालने वाले हम, और किन्हीं कारणों से वो पैसा वो नहीं चुकता कर पाएगा, वो गारंटी भी सरकार ने ली है कि सरकार उसको पे करेगी, उससे नहीं ले पाएंगे। प्रश्न कुछ लोग करते हैं कि मान लो नौकरी नहीं लगी, हरियाणा सरकार ने भी नौकरी में नहीं लिया, बाहर भी नहीं लगी, उस समय उससे कुछ नहीं लिया जाएगा। जो हरियाणा सरकार की नौकरी से ऊपर अपनी सर्विस में कहीं जाएगा केवल उसी से उतना शेयर लेने की बात कही है, जिसके लिए पॉलिसी बनाई है। तो मैं अपने उन सब नए विद्यार्थियों से जो आने वाले उनसे बात करूंगा कि इसमें कहीं किसी के ऊपर बोझ नहीं डाला है, केवल एक मन बनाया है कि आप सरकारी नौकरी करें। यह विषय मंजूर आपके सामने रखना था,
इसलिए मैंने इसको आपके सामने रखा है। मित्रों, जैसा मैंने बताया कि सब जिलों में हमारे मेडिकल कॉलेज होने जा रहे हैं, डॉक्टरों की संख्या का विषय मैंने आपको बता दिया। अब इसमें इतना ही है कि हम आम आदमी की सेवा के लिए ग्रामीण क्षेत्र में भी अपनी सेवा देने के लिए तैयार रहें, कुछ समय वहां जरूर जाके लगाना चाहिए, क्योंकि हर परिवार को, गरीब से गरीब परिवार को भी मेडिकल सेवा देना, हेल्थ की उसकी सेवा करना, ये हमारा दायित्व है। प्रधानमंत्री जी ने आयुष्मान भारत योजना शुरू की है कि हर परिवार का 5 लाख रुपए तक का जो उसका खर्च है उसके बीमा हमने किया है गरीब परिवारों का। और हमारे यहाँ हरियाणा में 28 लाख परिवार ऐसे हैं कि जिनका 5 लाख रुपए तक का खर्च ये केंद्र सरकार, हरियाणा सरकार दोनों मिलकर के करेंगे। बहुत बड़ा बजट इसमें लगने वाला है और इसके अंदर कुछ विधियां ऐसी भी हमको ढूंढनी चाहिए कि जिसके अंदर खर्चीली जो चिकित्सा पद्धति है उसकी बजाय परंपरागत तौर पर जो हमारी चिकित्सा पद्धति है उसका भी समन्वय बैठा करके, ताकि आम आदमी का खर्च ज्यादा ना बढ़े। आवश्यकता सबकी है, गरीब की भी है, अमीर की भी है, लेकिन गरीब आदमी से पिसता है, सरकार सहयोग करती है, लेकिन वहीं कॉस्टिंग इसकी कैसे कम आए, ये विषय भी हमारी मेडिकल फ्रेटर्निटी को ये जरूर विचार करना चाहिए। तो इस नाते से मैं आप सबको पुनः बधाई देते हुए एक बात ये जरूर कहूंगा कि चिकित्सक जो है, डॉक्टर जो है, वो इलाज तो बढ़िया करता है, एक विषय और होता है उसके व्यवहार का। व्यवहार अच्छा हो, मृदुभाषी हो, कभी कभी तो दवाई से ज्यादा डॉक्टर का जो व्यवहार है, उसकी जो भाषा है, उसका जो उसके साथ बर्ताव है, उसके कारण से डॉक्टर अपने आप को अच्छा फील करने लग जाता है। दवाई का असर हो चाहे ना हो, तो ये भी एक जीवन के अंदर जरूर व्यवहार इसका बनाकर रखना चाहिए। तो इस नाते से अंत में सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, इस भावना के साथ आपको पुनः बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामना। धन्यवाद महोदय, आपके शब्दों, आपके मार्गदर्शन के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। अब मैं माननीय राज्यपाल हरियाणा एवं कुलाधिपति स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय रोहतक श्री बंडारू दत्तात्रेय जी से निवेदन करूंगी कि वह मंच पर आएं और सभा को संबोधित कर हम सभी का मार्गदर्शन करें। आई रिक्वेस्ट ऑनरेबल चांसलर सर, आई रिक्वेस्ट एवरीबडी टू गिव अ लाउड राउंड ऑफ अप्लॉज इन कैपेसिटी ऑफ आर चांसलर। वी आर ईगरली वेटिंग फॉर हिज वर्ड्स एंड हिज गाइडेंस। आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी और हमारे मुख्य सचिव डॉक्टर अनुपमा जी, डॉक्टर अनिता सक्सेना जी कुलपति और पूर्व मंत्री मनीष ग्रोवर जी, डॉक्टर एच के अग्रवाल जी, डॉक्टर एच एस लोहछाप जी, डॉक्टर अशोक चौहान जी, डॉक्टर राकेश धनखड़ जी उपस्थित, शिक्षक संस्थाओं के प्राचार्यगण, विश्वविद्यालय के समस्त प्रोफेसर एवं डॉक्टर कर्मचारी, छात्र छात्राएं, मीडिया के बंधु, आज विश्वविद्यालय के दूसरे दीक्षांत समारोह में पहुंचकर बहुत ही खुशी अनुभव कर रहा हूं। मैं आज डिग्री प्राप्त करने वाले सभी डॉक्टरों छात्रों को बधाई एवं शुभकामनाएं देता हूं। आज जो विद्यार्थी उपाधि ग्रहण कर रहे उन सबके लिए यह एक अविस्मरणीय कार्य है। सभी लोगों के प्रति आभार व्यक्त करने का समय है जिन्होंने आपकी सफलता को प्राप्त करने में
आपका समर्थन और मार्गदर्शन किया है। विशेष रूप से शिक्षकों और आपके माता पिता व अपने साथियों का आप सबको बहुत बहुत बधाई। पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय रोहतक हरियाणा राज्य में स्वास्थ्य विज्ञान का एक प्रतिष्ठित सरकारी विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय के रूप में अपने 14 साल के कार्यकाल में अनेक उपलब्धियां हासिल की हैं। इन सबका श्रेय आप सभी को जाता है। यह विश्वविद्यालय अपनी गुणवत्ता के लिए जाना जाता है। यहाँ के चिकित्सालय में अत्याधुनिक स्वास्थ्य उपकरणों द्वारा उच्च कोटि की स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जा रही है। इसके लिए मैं चिकित्सालय प्रशासन व पूरे विश्वविद्यालय प्रशासन को बधाई देता हूँ। डॉक्टरों को अभी तक हमारे मुख्यमंत्री जी ने बताया था, आप अभी शिक्षा प्राप्त करके डिग्री लेकर मास्टर्स भी लेकर आप अभी अपने जीवन में एक नया अध्याय प्रारंभ करने के लिए जा रहे हैं। अभी तक आपका जीवन एक अलग रहा है, लेकिन अभी आगे आने वाला जीवन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये प्रोफेशन, ये डॉक्टर का जो प्रोफेशन जो है बहुत ही पवित्र माना जाता है। हमारे समाज में भगवान दिखता नहीं पता नहीं, लेकिन दिखने वाला भगवान डॉक्टर कहा जाता है। तो इसलिए आपको जनता जो है दिखने वाले भगवान समझते, तो इसलिए आप लोग सेवा भावना जो आप लोगों ने आज प्रतिज्ञा लिया है समाज सेवा में डॉक्टर जो है विशेष रूप से बहुत शांति से रहना चाहिए। आपका मन जितना प्रसन्न रहेगा पेशेंट का मन उतना प्रसन्न होगा। आप उसको दवा दिए नहीं दिए, लेकिन आप उसके हाथ पकड़ के उसको अच्छे बातचीत करके विश्वास दिलाइए, आधा जो उसका रोग जो है खत्म हो जाएगा। तो इसलिए आपका जो प्रवर्तन रहता है, आपका बिहेवियर रहता है, वो बहुत ही प्रभाव होता है। मुझे याद है हमारे एक डॉक्टर है, वो पद्मभूषण भी लिए गए, उनका नाम है डॉक्टर राज रेड्डी, निम्स में डायरेक्टर रहे। उन्होंने पेशेंट को छिलते देखते थे, लेकिन किसी पेशेंट का अगर वो हाथ पकड़कर नाड़ी देखे तो वो पेशेंट समझता था मेरा बीमारी चले गया है ना, इतना प्रभाव था उनका। अरे वो डॉक्टर जो है बहुत ही प्रसिद्ध थे। तो इसलिए मैं आपसे भी अपेक्षा करता हूँ, आप भी समाज में डॉक्टर राज रेड्डी जैसे नाम प्राप्त करना, आप भी जो है उच्च स्तर की शिक्षा लेना और आगे बढ़ना, ये मैं आपसे आशा करता हूँ। और मुझे बहुत ही खुशी लगा कि आज भाई देख रहा था जब मुख्यमंत्री जी ने गोल्ड मेडल दे रहे थे, उस समय मैं देख रहा था
नंबर एक को दिया है महिला थी, नंबर दो को दिया है महिला थी, तीन चार पांच छह सात आठ नौ, फिर बाद में मैंने देखा था, आप लोग भी देख रहे थे, लेकिन मुझे लगा है 19 नंबर में एक लड़का आया है, 20 नंबर में एक लड़का आया, यानी कहने का है लड़कियां बहुत अच्छे आगे बढ़ रही है, उनको विशेष रूप से मैं बधाई देना चाहता हूं। और आज जो पदक भी लिए गए वो पदक में से मुझे बहुत ही प्रसन्नता हो रही है कि आप इस दीक्षांत समारोह में कुल 105 पदक प्रदान किए, इसमें से बहुत खुशी की बात है 105 में से 85 लड़कियां हैं। नो कंपैरिजन, बहुत आगे बढ़ रहे, महिलाओं को अभिनंदन करेंगे। और एक बार सभी लोग, आप लोग भी अच्छे ताली मारकर महिलाओं को धन्यवाद दीजिए। तो इसलिए मैं आपको, हमारे बेटियां जो है मेडिकल फील्ड में नहीं, हर फील्ड में हर क्षेत्र में आज महिला आगे बढ़ रही है, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है महिला बाकी है, ऐसा क्षेत्र नहीं है, इवन सेना में भी, पायलट में भी, कैप्टन में भी महिला बहुत आगे बढ़ रही है। तो इसलिए महिलाओं को बहुत ही प्रोत्साहन मिल रही है। और इसके साथ साथ, और आप लोग कोविड पीरियड में जो सेवाएं दी, डॉक्टरों ने जो मरीजों के बीच में रहते हुए अपने जान को खतरे में लगाते हुए आप लोग जो सेवा करके कोविड परिस्थिति में जो संभाल दिया है, उसके लिए सारे डॉक्टरों को मैं बधाई देना चाहता हूँ। कभी इतिहास नहीं भूलता, कभी समाज नहीं भूलता। वो टाइम में अपने परिवार के लोग भी मिलने के लिए तैयार नहीं थे, वो समय में कोविड पेशेंट के पास जाकर आप लोग जो सेवा किए वो जो है बहुत ही सराहनीय है। और एक बार मैं सबको बधाई भी देना चाहता हूँ। अभी सरकार ने अपने काफ़ी, राज्य सरकार ने भी काफ़ी इस संस्थानों के लिए काम कर रहे हैं, इसलिए आपसे बहुत ही अपेक्षा भी रहता है। अभी राज्य सरकार भी स्वास्थ्य विभाग में बहुत अच्छे काम आगे बढ़ा रहे हैं। इसमें जो है हमारे चिकित्सा उपकरण में फैकल्टी है, संस्था में 150 ICU बेड हरियाणा व समीपवर्ती राज्यों के रोगियों की सेवा उपलब्ध है, जो अपने आप में एक कीर्तिमान बना है। आप सभी देश के, समाज के स्वास्थ्य क्षेत्र में बेहतर सेवाएं दे सके। अभी इसके साथ साथ अभी सरकार जो है 1150 से भी अधिक आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र संचालित किया है। इसके साथ साथ पिछले 8 वर्ष में मेडिकल कॉलेजों की संख्या 8 से बढ़कर 12 किया गया है, और मेडिकल कॉलेजों की सीटों की संख्या भी एक हमारे 2014 में 850 सीट थे, लेकिन वो बढ़ाकर आज 1740 सीट्स आज हरियाणा में, बहुत ही अच्छी बढ़ोतरी है। इसके लिए मैं सरकार को अभिनंदन करना चाहता हूँ।
स्वास्थ्य सेवा के राष्ट्रीय मानकों के प्राप्त करने के लिए जिला अस्पतालों को अपग्रेड किया जा रहा है। स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने के लिए इस वर्ष प्रदेश में 13,192 करोड़ रुपया का बजट में प्रावधान किया गया है। सो वेरी गुड अलॉटमेंट फॉर दी हेल्थ सेक्टर। अरे मेरा बताने का विषय है, सरकार जो आपको जो सुविधाएं दे रही है, सरकार बजट दे रही है, सरकार यानी समाज का है, सरकार कोई अलग नहीं है। ये सारे जो बजट जो आता है समाज से आता है, तो इसलिए मेडिकल एजुकेशन के ऊपर और मेडिकल के ऊपर सरकार जो खर्चा कर रही है काफ़ी सेवा भावना से, तो इसलिए आप लोग इसको समझकर आप अपने कर्तव्य को आगे निभाने के लिए कोशिश करना चाहिए। बहुत ही नए नए टेक्निक आए मेडिकल में, अभी नए टेक्नोलॉजी रिसर्च, ये दो बहुत महत्वपूर्ण है। नया अभी युग जो आने वाला है, आने वाले इसमें बायो इंजीनियरिंग, मेडिकल इंजीनियरिंग, ये बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाले हैं। बायो इंजीनियरिंग, मेडिकल इंजीनियरिंग गोइंग टू चेंज रिवोल्यूशनरी चेंजेस इन मेडिकल फील्ड। मेडिकल फील्ड में रिवोल्यूशन चेंज करेंगे, मैं विश्वास करूंगा अपने यूनिवर्सिटी भी इस कोर्स को आगे बढ़ाने में आगे आए, ऐसा मैं विश्वास करूंगा। और इसी समय में मैं आप सभी लोगों को इसके सबके आप पता है, आज जो है इंटरनेट का युग है, दुनिया एक कंप्यूटर और मोबाइल जैसे उपकरणों में सीमित गई है। इस तरह की जानकारी गूगल के माध्यम से इंटरनेट पर उपलब्ध है। ऐसे में आपका क्षेत्र यानी कि मेडिकल क्षेत्र ऐसा है जिसमें सीधे सीधे रोगी की बीमारी की शारीरिक जांच कर रही है, इलाज किया जाता है। मैं समझता हूँ आपके क्षेत्र में तो गूगल गुरु नहीं हो सकता, इसके लिए आपको रोगी को ही पास जाना ही होगा। तो इससे कितना भी ये हो जाने, मैंने पहले ही बताया था, कितने भी नए नए रिसर्च आए होंगे, कितने भी आए होंगे, लेकिन पेशेंट को आप जो सेटिस्फैक्शन करेंगे वही सेवा उसको मिलेगा। ये भावना मेरा आपके सामने लगाया। इंटरनेट से जुड़कर आप विश्व के चिकित्सा क्षेत्र में हो रहे नवनीत शोध अनुसंधान और नए अध्ययनों की जानकारी प्राप्त कर अपने आप को अपडेट रख सकते हैं और रोगी को बेहतर चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध करवा सकते हैं। इसलिए आप इंटरनेट के सभी मोड का अपना ज्ञान बढ़ाने के साथ साथ नए खोज अनुसंधान का जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रयोग करें। अभी मेरी विश्वविद्यालय प्रशासन से अपील है कि आप विश्व के विकसित देशों का बड़े चिकित्सक संस्थाओं के साथ MOU करें ताकि दूसरे संस्थानों की फैकल्टी, प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स इस संस्थान में आए और अनेक द्वारा की गई स्टडी, सर्वे तथा शोध को परस्पर शेयर करें। इसी प्रकार आप भी दूसरे संस्थानों में विजिट करें और आप द्वारा किए गए अनुसंधानों में शोध कार्य का दूसरे विद्यार्थियों को लाभ मिले। अंत में मैं संस्थान के सभी डॉक्टरों, पदाधिकारियों, कर्मचारियों की कर्तव्य निष्ठाता के लिए उनका धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। आप चिकित्सा के क्षेत्र में मानव सेवा में और बेहतर करते रहे जिससे देश और समाज को लाभ हो। एक बार फिर मैं आज दीक्षित हुए
सभी डिग्री प्राप्तकर्ताओं और मेडल पाने वाले डॉक्टरों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद महोदय। कार्यक्रम के समापन की तरफ बढ़ते हुए अब समय है हमारे अतिथियों को सम्मान देने का। अब मैं कुलपति महोदया डॉक्टर अनीता सक्सेना जी से निवेदन करती हूँ कि वह माननीय राज्यपाल एवं कुलाधिपति श्री बंडारू दत्तात्रेय जी को एक स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित करें। अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर दिस प्रेशियस मोमेंट फॉर आवर गवर्नर। धन्यवाद महोदय, आपने अपनी गरिमामयी उपस्थिति से हमारे समारोह की शोभा बढ़ाई। अब मैं कुलपति महोदया से प्रार्थना करती हूँ कि अब वह हमारे आज के मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी को एक स्मृति चिन्ह भेंट करें। तालियों की आवाज रुके नहीं। अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर आवर चीफ गेस्ट फॉर द सेकेंड कॉन्वोकेशन ऑफ दिस यूनिवर्सिटी। थैंक यू सो मच सर फॉर giving us the precious time. A big round of applause. Thank you, ma'am. Now I request Dr. H.K. Agarwal, Registrar, University of Health Sciences, Rohtak, for requesting the Honorable Chancellor, sir, to declare the convocation closed. May I request Honorable Chancellor to declare the convocation closed. By virtue of authority vested in me as the Chancellor of Pandit Bhagwat Dayal Sharma University of Health Sciences, Rohtak, I declare convocation closed. Registrar sir to kindly deliver the vote of thanks. Maniya Rajyapal Haryana evam Kuladhipati Mahoday Shri Bandaru Dattatreya ji, Maniya Mukhya Atithi Mukhyamantri Haryana Sarkar Shri Manohar Lal ji, Shri Manish Grover ji Bhutpurv Sahakarita Mantri Haryana Sarkar, Maniya Swasthya Chikitsa Shiksha evam Anusandhan ke Atirikt मुख्य सचिव डॉक्टर जी अनुपमा जी, पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान की कुलपति प्रोफेसर अनीता सक्सेना जी, डॉक्टर आदित्य दहिया जी डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च, डायरेक्टर पीजीआई डॉक्टर एस एस लोचप जी, डॉक्टर अशोक चौहान जी, डॉक्टर राकेश धनखड़ जी, यूनिवर्सिटी कोर्ट कार्यकारी परिषद शैक्षणिक परिषद एवं वित्त समिति के सदस्यगण एवं दूसरे विश्वविद्यालयों से पधारे हमारे माननीय अतिथिगण, इस विश्वविद्यालय के अधिकारीगण, शिक्षकगण, मीडिया के साथियों एवं इस देश के सूत्रधार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पंडित भगवत दयाल शर्मा विश्वविद्यालय के द्वितीय दीक्षांत समारोह के इस अवसर पर सम्मिलित होने के लिए मैं आप सबका हार्दिक धन्यवाद करता हूँ। मैं विशेष रूप से हमारे माननीय राज्यपाल हरियाणा व कुलाधिपति महोदय एवं माननीय मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री हरियाणा श्री मनोहर लाल जी व उच्च पदाधिकारियों का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपके निरंतर मार्गदर्शन व सहयोग से हमारा विश्वविद्यालय निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर है। आज आपका यह विश्वविद्यालय जिस मुकाम पर पहुँचा है वह आप सभी के अनुभवी मार्गदर्शन, सहयोग और स्नेह के बिना संभव नहीं था। मुझे पूर्ण विश्वास है कि इसी प्रकार से आप सभी अपना अमूल्य योगदान
इस विश्वविद्यालय को भविष्य की ओर आगे प्रगति के पथ पर ले जाने के लिए सदैव देते रहेंगे। मैं यहाँ पर आने पर हमारे विश्वविद्यालय के भूतपूर्व वाइस चांसलर डॉक्टर एस एस सागवान, वाइस चांसलर एमडी यूनिवर्सिटी रोहतक प्रोफेसर राजवीर सिंह, डॉक्टर गजेंद्र सिंह चौहान वाइस चांसलर सुकवा, डॉक्टर आर एस यादव वाइस चांसलर बाबा मस्तनाथ यूनिवर्सिटी, डॉक्टर धीरज डायरेक्टर IIM एवं सभी शहर से आए हुए गणमान्य व्यक्तियों का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ। अंत में मैं यहाँ आए अपने सभी गणमान्य अतिथियों का एक बार फिर तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने अपने व्यस्त कार्यक्रम से अपना बहुमूल्य समय निकालकर इस विश्वविद्यालय के आज के दीक्षांत समारोह की शोभा बढ़ाई और हमारा उत्साहवर्धन किया। धन्यवाद। जय हिंद। थैंक यू सर। इसके साथ ही सभागार में उपस्थित सभी अतिथिगण से मैं निवेदन करूंगी, कृपया राष्ट्रगान के सम्मान में सभी अपने स्थान पर खड़े हो जाएं। सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। लेडीज एंड जेंटलमैन, विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ द प्रोग्राम। आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू काइंडली रिमेन स्टैंडिंग till the academic procession returns. May I now request the dignitaries on the dais led by Registrar Sir to kindly proceed from the stage. I request all the respected dignitaries in the auditorium to remain in their seats for a few minutes. Faculty members, starting from the head of department and the senior professors, to kindly move from the backside and please go ahead for the group photograph. I would request the faculty members to maintain decorum and kindly follow the seniority protocol. After the senior professors and HODs, kindly the professors followed by the associates and the assistant professors may kindly proceed towards the back door. Hope everybody would get an opportunity to get themselves photographed with the dignitaries. However, if you are left, please, we would again have group photographs with our university dignitaries after this protocol is over. I hope you all will understand and cooperate with us. Again, I will also make an announcement that after the group photographs, you all are invited cordially for the lunch. The students and their parents are requested to join for lunch outside the auditorium, right side area in the lawns, and the faculty is requested to proceed for lunch in the basement. And another thing,
you are requested to return your sash in the reception area and relieve yourself from the security that is attached to it. It would be advisable that right today only before leaving, you return your sash in the reception area so that answers such as we forgot to return or we took it back and we'll return it later on, these things don't add to your problems, because as you all know, there's a security amount attached to it and you may face problems. So I again repeat, all of you may please return your sashes in the reception area. सभी लोग भोजन ग्रहण करके जाएं। फैकल्टी मेंबर्स बेसमेंट